राम मंदिर भी होना चाहिए, विकास भी होना चाहिए, काम भी होने, दोनों होना चाहिए। और डबल इंजन की सरकार होगी तभी विकास होगा, तभी काम होगा। केंद्र में सरकार दूसरी रहती है, जब यहाँ पे दूसरी रहेगी तो स्वाभाविक सी बात है कि आपके यहाँ का विकास नहीं होगा। जो काम किया है वो कांग्रेस ने किया है, बाकी तो भाजपा सरकार ने कुछ नहीं किया है। हमारी पब्लिक को अच्छा रूट दें, अच्छा काम दें, है ना, जो बच्चे बेरोजगार घूम रहे हैं उनको, बस हम ये चाहते हैं। Good evening, namaskar and a very warm welcome to Times Now's election yatra. I'm Pratibha. We're joining you live from battleground Rai Bareli. It's a constituency that has garnered a lot of interest, what with Rahul Gandhi contesting from here, Sonia Gandhi taking the Rajya Sabha route, Rahul Gandhi contesting from a constituency that is known to be not just a Gandhi family bastion but a Congress bastion over the last several decades. Is this a safe seat for Rahul Gandhi? Is he fleeing from Wayanad? These are the questions that have been raised by the BJP. The BJP, including the Prime Minister, saying, Daro mat, bhago mat. After the advice, Rahul Gandhi, interestingly, today has released a video where he has spoken about the connection that his family has with Rai Bareli. And it's not a recent connection. He says it's a connection that dates back to 100 years. We begin with a discussion on what's going to happen here. What's the mood on the ground? We've spoken to the voters as well. What do they think of the connect with the Gandhi family? Or are they looking for a change in the constituency or not? But first up, amid the digs that have come in from the BJP that Rahul Gandhi is looking for a safe seat, has fled from Amethi and come to Rai Bareli. Here's the video that has been released by Rahul Gandhi where he speaks about the connect that he and his family have with the people of Rai Bareli. याद होगा शायद ये कार्यकर्ता उस जमाने का, और ये हमेशा पापा जी इतने दौरा, ये मुझे याद है, पापा अपने आप चला दे। ये भी फोटो है, उस पूरा का पूरा ऊसर जमीन था, जब बारिश आती थी गांव के गांव ब्लॉक हो जाते। पापा ने वहां पे एक प्रोग्राम किया था, और ताप्ती इंडस्ट्रियल, हाँ इंडस्ट्रियल एस्टेट। और ये देखिए, एक तो डिफरेंस अभी काफी क्लियर है कि ये उस समय प्रधानमंत्री थे, मगर इनकी सिक्योरिटी वाले यहाँ बिल्कुल नहीं। जब मैं 82 में गया था तो ये हालत, पहली बार आप राय बरेली कब गए? 81-82 शुरू किया काम, हम लोग जाते थे मेडिकल कैंप के लिए, बहुत सारे अच्छे डॉक्टर लोग थे वहाँ के, दिल्ली के सेवा करने के लिए ये लोग हमेशा मदद करते थे। हमारे परिवार का अमेठी रायबरेली से 100 साल का रिश्ता। हमारी फैमिली का 100 साल का रिश्ता है, दैट्स अ वर्ड इन द वीडियो रिलीज बाय राहुल गांधी, सोनिया गांधी, राहुल गांधी सिटिंग टुगेदर फॉन्डली टॉकिंग अबाउट द मेमोरीज दैट दे हैव, द कनेक्ट दैट दे हैव विद राय बरेली। दिस इज द इमोशनल पिच दैट इज बीइंग मेड बाय द कांग्रेस पार्टी एज राहुल गांधी एंटर्स द फ्रे फ्रॉम Rai Bareli. Is it going to be a repeat of what happened in Amethi in 2019 or not? That's a question. This is a constituency which has been won by the Congress party 17 of the 20 times in the Lok Sabha elections, including the by-elections. A constituency that has been represented by Feroz Gandhi, by Indira Gandhi, Sonia Gandhi 5 times, and now Rahul Gandhi.
the question is, will people welcome Rahul Gandhi with open arms? The BJP has taken a dig though and says that there is no family constituency, there's no bastion of the Gandhi family in a democracy. That's unacceptable, and this time around there will be a saffron sweep. As the confirmation came from the Congress party that Rahul Gandhi will be contesting from here, here's what Prime Minister Modi and Amit Shah had said, taking a dig at Rahul Gandhi, claiming he has fled from the battleground. लेकिन अमेठी से भी इतना डर गए, इतने डर गए, वहां से भागकर अब रायबरेली में खोज रहे हैं रास्ता। ये लोग घूम घूम कर सबको कहते हैं डरो मत। मैं भी आज उन्हें कहता हूं और बड़े जी भर के कहता हूं, अरे डरो मत, भागो मत। और राहुल बाबा, इस सोनिया जी ने, मोदी जी ने तो एक ही बार ट्राई किया और चंद्रयान लॉन्च हो गया। ये राहुल बाबा नाम के यान को सोनिया जी 20 बार लॉन्च कर चुकी है, मगर लॉन्चिंग इनकी सफल नहीं हुई है। और आज 21वीं बार फिर से अमेठी से भागकर रायबरेली में पर्चा डाला। So saying, daro mat, bhago mat, that's the advice that came in from the Prime Minister. Amit Shah saying, Chandrayaan to yahan se launch ho gaya, lekin Congress party Rahul Gandhi ko launch karte aa rahi hai, but nothing has happened. These are the digs that have come in from the BJP. How is it going to play out on the ground? Is the impact of Rahul Gandhi contesting from both Wayanad and Raebareli, is that something that the voters will be thinking of or not? We're speaking to the voters. But before we get you the voices from the ground, let's open this up. We have Ajay Agarwal, BJP leader and former candidate of the BJP, joining us on the broadcast. Devi Sriram, political strategist and commentator, joining us. Shravan Pandey, Congress leader, as well as Akhilesh Mahi, SP leader, joining us on the broadcast. I want to begin with Devi Sriram on what is the mood that you're seeing on the ground. This is a battle that's playing out, which was initially seen as an easy battle for the Congress party from the constituency. But now with the BJP saying he has fled from Amethi, he's looking for another a safe seat from Wayanad. In terms of perception battle, is it tilted towards the BJP or what are you seeing on ground? Good evening, Pratibha, and good evening to my fellow panelists. One very important thing which we need to understand, Pratibha, is that there are 49 constituencies which are going to polls come the May 20th. But Congress party, all the resources, all the focus, all the energy, all the leaders, everyone from KC Venugopal, you take to that of Sonia Gandhi, Mallikarjun Kharge, they're just contesting in two seats, practically in two seats. In all the other seats, there is absolutely no action. And of those two seats, only one, they are probably a little confident of pulling it through, which is Raebareli. Now, I can tell you that this is an epitome that a person, what people on ground are saying is, Sonia Gandhi, today I went to a place called Unachal, and they said, after 5 years, Sonia Gandhi is coming, which means she has not been coming to her own constituency for the last 5 years. Hmm. So, it is a question of the perception is, Amara Ghar Ka Beta versus Parivar Ka Beta. So, Ghar Ka Beta, local boy, is going to win, or the Parivar boy is going to win, is something which we have to wait and see. But I can tell you the battle lines are drawn and Congress is putting all its energy. In fact, I could not get a room. I'm telling you, I'm on record, I'm saying I could not get a single room in any hotel in the last 2 days in Raebareli. I'm shuttling between Lucknow and Raebareli because from Kerala, not only from Wayanad, Rahul Gandhi has come here, the entire Congress campaigners have come from Kerala to Raebareli, which shows what is the ground level mechanism and ground level base and foundation which is there for the Congress party, which is a so-called Nehru Gandhi bastion. Okay. That's the truth. Okay. That's so this reality. Is a bastion, लेकिन आपने पूरी शक्ति लगा दी, पूरे देश से लोगों को लेकर के आ गए हैं यहाँ पे. श्रवण जी क्या कहेंगे, ये आपका गढ़ माना जाता है, गांधी फैमिली यहाँ पे पिछले कई बरसों से हैं, लेकिन द क्लेम दैट इज कमिंग इन इज दैट द बीजेपी सो स्ट्रॉन्ग हियर और यू सीइंग कि यहाँ पे लहर बदल रही है, कि आप पूरे देश से लोगों को लेके आ गए हैं क्योंकि यहाँ पे आपको डर लग रहा है. गुड इवनिंग प्रतिभा जी, आई एम सेइंग लेट अस टेल यू दैट इज द प्रोसेस इज एमपी नॉट इलेक्शन नॉर्मल. ओके,
बट जो मैंने पैनलिस्ट मेरे बोले कि अभी घर का बेटा, आप बताइए आज मौजूदा जो रायबरेली का जो रिश्ता रहा है, रायबरेली अमेठी की बात करें, आपने देखा होगा अमेठी में, अमेठी में जिस तरीके से धांधलेबाजी के जरिए 2019 में जो चुनाव कराया गया, भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरीके से आज मौजूदा हालत में देश में तानाशाही का रवैया अपना रही है, आज आपने देखा होगा कांग्रेस पार्टी मल्लिकार्जुन खड़गे हैज प्रेसिडेंट, अ बिग अनाउंसमेंट, बट भारतीय जनता 5 किलो राशन की बात करती है और रायबरेली की जनता ये कोई सांसद चुनने नहीं जा रही है, इंदिरा गांधी जी के बाद रायबरेली की जनता देश का प्रधानमंत्री चुनने जा रही है, 4 जून को देश के प्रधानमंत्री राहुल गांधी। 2019 में क्या हुआ था ऐसा, अगर है वो प्रधानमंत्री चुन रहे हैं यहाँ रायबरेली से, तो फिर अमेठी से क्यों नहीं चुने 2019 में? फिर मैं कहता हूँ प्रतिभा जी, प्रधानमंत्री जी अगर इतने बार कहीं में राष्ट्रवाद की बात करते हैं, प्रधानमंत्री मोदी जी विकास की बात करते हैं, तो आइए रायबरेली से राहुल गांधी जी के खिलाफ चुनाव लड़ लीजिए, पता चल जाएगा कि कहाँ प्रधानमंत्री जी हैं। हमें चुनौती देता हूँ, तो आप बीजेपी से जवाब दीजिए, यहाँ से प्रधानमंत्री क्यों नहीं लड़ते? आप कह रहे हैं राहुल गांधी सेफ सीट ले रहे हैं, अगर सेफ सीट नहीं चाहिए तो प्रधानमंत्री यहाँ से क्यों लड़ते? बनारस से जाके राहुल जी बनारस से जाके लड़ लेते ना, एक उन्होंने ऐसा है कि वायनाड के बाद भी न्योता दिया है, वो कह रहे कि प्रधानमंत्री उनका न्योता नहीं ले रहे हैं, बोल रहे हैं कि डिबेट के लिए बुलाया। समय निकल गया ना, अब तो नॉमिनेशन पूरा हो गया, चुनाव होने वाला है 20 तारीख को, और जो है वास्तविकता तो ये है कि वायनाड में जब वायनाड का चुनाव हो गया और उसके बाद जो एग्जिट पोल आया, इन्होंने जो भी असेसमेंट कराया उससे ये महसूस हुआ कि चुनाव वहाँ पे हार सकते हैं, वो ए राजा की बेटी वहाँ लड़ रही है, बहुत मजबूती से लड़ रही है वहाँ पे, और तब वो यहाँ पे आए हैं और अमेठी में भी उनको लगा कि हम हार सकते हैं, वो जाके फिर वो रायबरेली आ गए, और रायबरेली में भी वही हाल होने वाला है कि जो गढ़वाली बात है वो गढ़वाली बात अब खत्म हो गई है, क्योंकि 10 साल से केंद्र में भाजपा की सरकार है, प्रदेश में 6 साल से सरकार है, सभी लोगों को इतना कुछ सुविधाएं, इतना कुछ जनकल्याणकारी योजनाएं मिली है कि जिससे हर व्यक्ति को लाभ मिला है, चाहे वो किसान सम्मान निधि हो, चाहे गरीब कल्याण अन्य योजना हो जिसमें मुफ्त राशन मिलता है, चाहे आयुष्मान भारत हो, चाहे शौचालय हो, चाहे मुद्रा हो, इस प्रकार से इतनी योजनाएं हैं कि आज ओपन डिफेकेशन जो है, जो खुले में शौच होता था, 75% जो गांव है पूरे देश के वो मुक्त हो चुके हैं, तो इस प्रकार से हर व्यक्ति लाभान्वित है, और इस देश की महिलाएं तो मोदी जी को देने के लिए कमिटेड है वोट, क्योंकि उनको इतना लाभ मिला है हर तरीके से, उनका जीवन यापन ठीक चल रहा है, उनको भूखे पेट नहीं सोना पड़ रहा है, इसीलिए भारतीय जनता पार्टी पूरे देश में जीत रही है। तो आप कह रहे हैं कि ये जो काम किया है प्रधानमंत्री ने किया है, बीजेपी ने किया है, यहाँ डबल इंजन सरकार जो आपने कहा है कि वो काम कर रही है, कि राम लहर पे भी आप डिपेंड कर रहे हैं कि राम मंदिर खुल गया है, ये भी अपने कैंपेन में बोल रहे हैं? राम लहर, राम मंदिर तो एडिशनल बोनस है रायबरेली के लिए, क्योंकि यहाँ से मात्र 2 घंटे में हम लोग अयोध्या पहुँच जाते हैं, और हर व्यक्ति यहाँ का अयोध्या होके आएगा, जो नहीं होके आया है वो होके आएगा, और अयोध्या में दर्शन करके आएगा भगवान के, और इस प्रकार से जो भी व्यक्ति है, अच्छा, जो भी लोग तो यहाँ पे मुद्दे क्या है, राम मंदिर ये कह रहे हैं कि अयोध्या में बस 2 घंटे में जाके आ सकते हैं, राम मंदिर इन्होंने बनवा दिया, ये इन्होंने कैंपेन में ये भी कहा है कि कांग्रेस पार्टी तो राम के खिलाफ थी, यहाँ पे ये भी आप कह रहे हैं कि मुद्दा ये है कि यहाँ पे बेरोजगारी है, तो व्हाट इज द मेन इश्यू जब कांग्रेस जाती है लोगों के पास, मेन मुद्दा क्या है? देखिए प्रतिभा जी, भारत जोड़ो यात्रा जो कन्याकुमारी से कश्मीर तक चली और जो जनता की आवाज रही, राहुल गांधी जी की मैनिफेस्टो में जनता की आवाज और जनता के हित और न्याय की बात हुई, ये कहां से बात करते हैं भारतीय जनता पार्टी के लोग, ये झूठे वायदे करते हैं, कहां 2 करोड़ युवाओं को रोजगार, कहां MSP, बताइए नहीं बताएंगे ये, देश की जनता को राम के नाम पे, मुसलमान के नाम पे, मंगलसूत्र के नाम पे कांग्रेस आपकी भैंस ले जाएगी, ये कौन सा जुमला है? अरे भैया भैंस खोलने सरकार आ रही है किसी का, ये केवल जुमलों की सरकार है, ये जो कुछ कार्टूनिस्ट आ गए हैं कार्टून के जरिए चुनाव लड़ना चाहते हैं, भाषण के जरिए चुनाव लड़ना चाहते हैं। मैं अयोध्या की धरती पे आपके व्यूअर्स को बता दूं, मैं प्राण प्रतिष्ठा में लगातार वहाँ 20 दिन रहा, आप हाईवे के विकास को मत देखिए, चले जाइए। प्राण प्रतिष्ठा के समय आप कह रहे हैं कि कांग्रेस की तरफ से आप थे, आपके नेता वहाँ नहीं थे, उसका क्या प्रभाव पड़ेगा? अखिलेश जी आज अखिलेश यादव गए हैं, अयोध्या गए हैं, लेकिन राम मंदिर नहीं गए, तो बीजेपी कह रहे हैं कि आप इतना डर क्यों रहे हैं, जब अयोध्या में है तो राम मंदिर जाइए। देखिए बीजेपी धर्म जात की राजनीति करती है, देश की सर्वोच्च पद पर राष्ट्रपति जी को राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा में नहीं बुलाया गया। आज प्रधानमंत्री जी जब देश का शासक रोने लगे तो जनता सोच में पड़ जाती है कि आखिर गुनाहगार कौन है, आज रो रहा है, भावनात्मक अपील कर रहा है, बीजेपी का मतलब बेईमान जनता पार्टी,
क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने केवल जहर घोलने का काम किया है। पहले समाज के नाम पे जहर घोला, फिर कोरोना वैक्सीन के नाम पर लोगों के शरीर में लगवा दिया, जहर घोल दिया, क्योंकि इनका सारा खेल ही जहर पे आधारित है। ये राम हिंदू मुसलमान राम रहीम की बात करते, डेवलपमेंट पे बात नहीं करेंगे, बेरोजगारी पे बात नहीं करेंगे, अग्निवीर पे बात नहीं करेंगे, कहा है उसके समर्थन में है, बात नहीं करेंगे। जो कांग्रेस ने अपने मैनिफेस्टो में कहा है उसके समर्थन में है समाजवादी पार्टी, उसके समर्थन में कांग्रेस जो करती है कहती हो करती है, कांग्रेस की कथनी और करनी में अंतर नहीं है, क्योंकि कांग्रेस ने रायबरेली को एम्स दिया, कांग्रेस ने रायबरेली को निफ्ट दिया, कांग्रेस ने रायबरेली को FDDI दिया, कांग्रेस ने एयरपोर्ट दिया, कांग्रेस ने डिग्री फिरोजगारी डिग्री कॉलेज दिया, कांग्रेस ने इंजीनियरिंग कॉलेज दिया, कांग्रेस ने NTPC दिया, कांग्रेस ने रायबरेली को विश्व पटल पे पहचान दिया। कांग्रेस की इनकी 10 साल की सरकार है, इनकी 10 साल की सरकार है। ये क्वेश्चन आया कि कांग्रेस ने किया क्या है, रुक जाइए मिस्टर JVC श्रीराम। सो व्हाइल वी स्पीक ऑफ व्हाट्स हैपनिंग ऑन द ग्राउंड, यू नो द राम मंदिर, यस देयर वाज अ लॉट ऑफ पॉलिटिकल रेटोरिक अराउंड इट, बट व्हेन इट comes down to the ground, it's going to be the vikas that has been done, the employment that has been addressed. So are these the key issues here for the people here from the center? There are a lot of schemes that have been introduced. Has that reached the ground that people believe that this is the government that's working for me? Certainly, yes, Pratibha. See, because, you know, if I had to put politics aside, see, politics is one part of the story, because you know pretty well that this is a Gandhi bastion. I will tell you why it is still an advantage, Rahul Gandhi, at this particular point of time in Raebareli. But let's talk about purely development factors. People are looking at the free ration. People are looking at the roads and infrastructure. People are looking at the Jal Jeevan. And most importantly, I would like to ask the Congress people here one simple question. There are two questions which I want to ask Pratibha to Congress people here. Okay. Question number one. During UPA 1 and 2 rule, the employment which was generated, given by the central government, was 6,02,000. The employment which was generated by the NDA 1 and 2 government between 2014 and 2023, June, this was something which was disclosed in the parliament, in the floor of the house, is 8,92,000. So it clearly shows that as far as employment is concerned, BJP has done a better job. Narendra Modi ji has done a better job. And last and final question. Former Prime Minister Devagoda asked this simple question, that there are 40 lakh jobs which are statutory limit, which is kept in the central government. There are 9 lakh jobs which are pending or vacant, which will be filled up. How can Rahul Gandhi promise to generate 30 lakhs job? Where is he going to create the jobs? Is he going to put 4 lift operators in 4 different shifts? Is he going to put more tea glassmen? What are they talking about? It is a bundle of lies which is being peddled by Rahul Gandhi and Congress party. Okay, so bundle of lies. यहाँ जो आप बेरोजगारी की बात कर रहे हैं, तो जब UPA की सरकार थी तब आपने क्या किया? Lies is BJP, okay. बंडल ऑफ लाइज झूठ का जो ये ये जो आप प्रॉमिस कर रहे हैं, जो अपनी गारंटीज दे रहे हैं कांग्रेस पार्टी, क्या वो आप फुलफिल कर सकते हैं? देखिए, बिल्कुल आपने देखा होगा, राहुल गांधी ने खुले मन से कहा 30 लाख युवाओं को रोजगार देंगे, आपने तो 2 करोड़ युवाओं को रोजगार देने का काम किया, कहा 2 करोड़ युवाओं को रोजगार देने, आपने रोजगार दिया। आप बताइए, टेलीकॉम सेक्टर की बात करिए, FMCG सेक्टर की बात करिए, ऑटोमोबाइल सेक्टर की बात करिए, कहाँ? IOLO की रिपोर्ट कहती है इस देश में 83% एयरपोर्ट आपने बनाए, आप कहते हैं कि बीजेपी ने एयरपोर्ट्स, नंबर ऑफ एयरपोर्ट्स, जॉब्स बीजेपी ने बेटर किया है यहाँ पे, उसके बुनियाद पे देश की सत्ता पे काबिज हुए है देश की जनता। देखिए, मैं उत्तर प्रदेश के विषय में विशेष रूप से कहना चाहूंगा, रायबरेली उत्तर प्रदेश में आता है, लखनऊ के नजदीक है। उत्तर प्रदेश में जो योगी सरकार है, उसने जिस प्रकार से पूरे प्रदेश के लोगों को सुरक्षा प्रदान की है, आज आधी रात को भी कहीं प्रदेश में कहीं जाए, चाहे वो वेस्टर्न यूपी हो चाहे ईस्टर्न यूपी हो, लॉ एंड ऑर्डर की बात हम करेंगे, पहले गारंटी की जब बात करते हैं, जब गारंटी की बात करते हैं, आज राहुल गांधी ने जब गारंटी की बात करते हैं, एक मिनट रुक जाइए, जब हम गारंटी की बात कर रहे हैं, तो राहुल गांधी ने ये कहा है कि मैं गारंटी देता हूँ, लिख के देता हूँ कि जब मोदी 400 पार कह रहे थे, अब 150 सीट भी उनको नहीं मिलेगी, ये कहा है राहुल गांधी ने। सुन लीजिए उनका बयान है कि दिस इज कांग्रेस पार्टी इज गारंटी, दिस इज माय गारंटी दैट फॉरगेट 400 पार, द बीजेपी इज नॉट फॉर्मिंग द गवर्नमेंट। हियर्स व्हाट राहुल गांधी सेड। पहले मोदी जी 400 सीट की बात करते थे, 400 पार, अब 150 भी नहीं बोल रहे। मैं आपको एक बात की गारंटी दे रहा हूं, रायबरेली की जनता लिख लो, June 4 को नरेंद्र मोदी हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री नहीं होगा। तो
देयर यू हर्ड इट, राहुल गांधी सेइंग लिख के देता हूँ सबसे बड़ा हार बीजेपी का यहाँ यूपी से होगा, सेइंग मोदी जी वापस नहीं आएंगे प्रधानमंत्री बन के. दैट्स अ प्रेडिक्शन दैट हैज कम इन फ्रॉम राहुल गांधी. ऑल्दो द बीजेपी सेज दैट राहुल गांधी इज गोइंग टू लूज फ्रॉम हियर, दैट उत्तर प्रदेश इज गोइंग टू बी गांधी परिवार मुक्त. आपको क्या लगता है, आपने कहा कि कांग्रेस पार्टी जो करती कहती है वो करती है, अगर ऐसा है तो समाजवादी पार्टी, जब सीट शेयरिंग की बात हो रही थी कांग्रेस के साथ, आपने बहुत कम सीटें दी हैं कांग्रेस को, इतना भरोसा है कांग्रेस पे तो और सीटें दे देते. देखिए, जहां जो दल मजबूत है उसको इस हिसाब से सीटें दी गई. रही बात कांग्रेस पार्टी पूरे देश में लड़ रही है, और समाजवादी पार्टी चूंकि क्षेत्रीय दल है वो उत्तर प्रदेश में मजबूत है. दूसरी बात, अभी भाजपा के प्रवक्ता सुशासन की बात कर रहे थे, मैं आपको बताना चाहता हूँ रायबरेली से सदर की एमएलए अदिति सिंह जी है, इनके प्रत्याशी ने उनकी गाड़ी पलटवाई थी और वो विधायिका डीएम के चौखट पर न्याय की भीख मांग रही थी, उनको आज तक न्याय नहीं मिला. और दूसरी बात बताओ, यही ग्राउंड है, दो दिन पहले अमित शाह जी आए थे, लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को जिस तरीके से बेरहमी से पीटा गया था पूरी दुनिया ने देखा है. ये लोकतंत्र खत्म करना चाहते हैं, ये वही लोग हैं जो लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को विपक्ष नहीं रहे, ये सुशासन की बात करते हैं, खत्म कर देना चाहते हैं. ये मुद्दा है आप कह रहे हैं जेवीसी श्रीराम, दिस इज अ यू नो rhetoric or a attack that has come in from the opposition time and again that democracy is in danger, questions being raised on EVMs. Rahul Gandhi in fact after he won in Wayanad had also raised questions on the electorate of Amethi when he said that there are people of Wayanad or in the south who are very intellectual when the way they decide. Now coming back to Raebareli, how is that going to be seen, and for the voters is it going to be important, is he going to retain Raebareli or is he going to be in Wayanad? See, that's the big quandary which is going to be facing Congress party once the elections are over. Now, for point number one, if can Rahul Gandhi be defeated in Raebareli? Possible. But is it happening? As on today, I would say it's not happening. Because if the voter turnout is going to be going high, because the higher the voter turnout it is going to be, the lesser the chances for Rahul Gandhi to win. Now, this is what we saw in Amethi also. Because in 2014 also, voter turnout became higher. And the margins came down. And 2019, the voter turnout became higher. Rahul Gandhi was defeated. So first and foremost, can the BJP and the Sangathan bring the voters to the polling booth? Because traditionally, Raebareli has seen lesser number of voter turnout historically. So that's point number one. Point number two, I think as far as Rahul Gandhi is concerned, if he wins both Wayanad and Raebareli, what is going to be? It's going to be an option's choice. Because if he leaves Wayanad, then Pinayarni Vijayan will run a campaign saying that we gave refuge to you when you were defeated in Amethi and now you are running away from Kerala. And mind you, 2026 elections are coming in, assembly elections are coming. And a leftist facing anti-incumbency, that there is going to be a trouble. But if he resigns Raebareli, now this is basically their bastion. Now that will bring a big, big optical disaster for Congress party, not only in Uttar Pradesh, but in the entire heartland, in the heartland, it is going to. So that's something which you have to wait and watch. But provided for that, both in Wayanad and in Raebareli, Rahul Gandhi must win. That is a million dollar question. Okay, will he win or not? Agar jeet gaye dono seaton se, to fir kaun si seat ko, kis seat ko represent karenge? Abhi Kerala ki baat ki, south se aate, south mein main Karnataka ki baat karun, Andhra ki baat karun, tamam aise south ke, south mein BJP zero hai. मैसी विक्ट्री कह रही है यहाँ से, रायबरेली से राहुल गांधी की होने जा रही है, आप कैसी बात करते हैं? अच्छा, रायबरेली और वायनाड दोनों से जीत गए तो राहुल गांधी कहाँ से? देखिए, वो तो हमारे जो शीर्ष नेतृत्व है वो तय करेगा, लेकिन उनका परिवार है, रायबरेली की जनता उनका परिवार है, परिवार के साथ वो लगातार खड़े हैं. आपने देखा होगा भाई साहब हमारे कह रहे हैं कि राहुल गांधी जी को ये लोग कितने तरीके से आईटी सेल के जरिए बदनाम करने का काम किए, लेकिन आज देश की जनता ने जाना, वाकई में इस देश की राजनीति को सच का आईना दिखाने वाला कोई भी अगर व्यक्ति है तो वो सिर्फ और सिर्फ राहुल गांधी है. झूठ की बुनियाद पे देश की सियासत नहीं की जाएगी. बीजेपी के प्रवक्ता बताएं, 2 करोड़ रोजगार कहाँ है, एमएसपी पर कानून कहाँ है, महिलाओं की सुरक्षा कहाँ है, प्रज्वल रेवन्ना को कब गिरफ्तार करेंगे? नहीं गिरफ्तार करेंगे. आज हमारी बहनों बेटियों के साथ बीजेपी के नेता तमाम ऐसे कुकृत्य करते हैं, लेकिन जेल के सलाखों के सेंधे नहीं होते. जब अमेठी से हार गए थे राहुल गांधी, उन्होंने साउथ में जाके ये कहा था कि साउथ के जो वोटर्स हैं वो मुद्दे देख के वोट करते हैं, लेकिन जो नॉर्थ में वोटर्स हैं वो वैसे वोट नहीं देखते हैं. तो आपको लगता है जो ऐसे वो शब्द इस्तेमाल किए थे उन्होंने, वो जनता उससे खुश नहीं है या उसका कोई प्रभाव हो सकता है?
या अगर वो रायबरेली से लड़के अगर यहाँ नहीं रहेंगे तब लोगों को कुछ नाराजगी हो सकती है? देखिए, इंडिया हार्टलैंड की बात करें या नॉर्थ की बात करें, जिस तरीके से आज जनता ने उन मुद्दों को ग्रैब किया है, जो आज बेसिकली जो हमारे लोगों के जो मुद्दे हैं, आपने देखा होगा हमने महालक्ष्मी योजना के जरिए 1,00,000 महिलाओं को देने का वायदा किया है। आज तमाम ऐसे सेक्टर में जो वैकेंसीज हैं, जो भारतीय जनता पार्टी चाहे रेलवे की बात करें, जिस तरीके से इन्होंने अग्निवीर योजना लाके हमारी देश की सेना को कमजोर करने का काम किया, हम उस मुद्दों पे हम देश की जनता के पास जा रहे हैं अपना गारंटी कार्ड लेके, और जनता तय कर रही है कि अब की बार पूर्ण रूप से कांग्रेस की सरकार आ रही है। ये 400 पार का कहां से प्रिडिक्शन है इनका, ये जुमला प्रिडिक्शन। आप राजस्थान में 25 की 25 सीटें जीत जाते हैं, आप मध्य प्रदेश में जीत जाते हैं, तमाम ऐसे राज्यों में आप जब जीतते हैं पूर्ण बहुमत क्लीन स्वीप होता है, गुजरात में तो 303 होता है। इस कॉन्स्टिट्यूएंसी की अगर हम बात करें तो 2009 में अगर 72% वोट शेयर था कांग्रेस का, वो कम होकर 56% हो गया था। आप कह रहे हैं कि इस बार और ज्यादा बढ़ जाएगा। एज वी कम टू अ क्लोज इन द डिस्कशन, वेरी क्विकली आई वांट द क्लोजिंग वर्ड्स ऑन द नंबर्स दैट यू एक्सपेक्ट। आपको क्या लगता है इंडिया गठबंधन का यूपी में क्या होगा नंबर? देखिए, इंडिया गठबंधन का यूपी में हम लोग 50 सीटें लाने जा रहे हैं लगभग। और रही बात रायबरेली की, तो रायबरेली में राहुल गांधी की ऐतिहासिक जीत होने वाली है। 5,00,000 पार राहुल गांधी की यहाँ पर आंधी है। बीजेपी के जो प्रत्याशी है, बीजेपी के जो प्रत्याशी की जमानत बचाना मुश्किल हो जाएगा। अभी तक नाराज थे, इनको टिकट नहीं दिया गया था, ये आहत थे। आज सुशासन की बात कर रहे हैं। इनके जो प्रत्याशी है, सिविल लाइन पर 2,000 दुकानदारों पर बुलडोजर चलवा दिया था। अच्छा, उनके घरों को उजाड़ दिया गया था, उनकी रोजी रोटी छीन ली है। ओके, सो इज ठीक है। अगर आप नंबर की बात कर रहे हैं तो 50 आपको क्या लगता है क्या आंकड़े रहेंगे यहाँ पे इंडिया अलायंस और एनडीए का? देखिए, आंकड़ों का विषय नहीं है, विषय सरकार आ रही है। और रायबरेली की जनता देश का प्रधानमंत्री राहुल गांधी चुनने जा रही है। और प्रधानमंत्री जी जो कहते थे मैं तो फकीर हूँ झोला लेके चला जाऊंगा, देश की जनता आपका झोला भी चेक करेगी। तो इंडिया गठबंधन अगर आएगी तो राहुल गांधी बनेंगे प्रधानमंत्री? बिल्कुल, समन्वय के जो हमारा इंडिया गठबंधन समन्वय के सभी लोग इंडिया गठबंधन के समन्वय शीर्ष नेता कौन बनेगा प्रधानमंत्री? देश की जनता पूर्ण रूप से इस देश की इंडिया गठबंधन। आप बताइए बीजेपी की तरफ से क्या है कि हम लोग 72 सीट कम से कम जीतने जा रहे हैं, 72 सीट यूपी में, एक सीट उससे कम नहीं जीतेंगे, कोई कुछ भी कहता है। वोट जो है वोट सुरक्षा के ऊपर मिल रहा है, वोट बिजली के ऊपर मिल रहा है, और वोट जनकल्याणकारी योजना के ऊपर मिल रहा है। लोग कैंडिडेट देख के वोट करेंगे या मोदी जी को देख के वोट करेंगे? वोट तो पार्लियामेंट के चुनाव में प्राइम मिनिस्टर का फेस देख के किया जाता है, तो वह मोदी जी का फेस ही है जो वोट के जो पॉलिटिकल स्ट्रेटेजिस्ट देवेश श्रीराम, यू शुड कम इन हियर, व्हाट आर द नंबर्स दैट यू सीइंग बेस्ड ऑन व्हाट इज इमोशन ऑन द ग्राउंड? सी 68, I would say 68 for BJP, okay. And NDA will be 73 plus, okay. And India Alliance will be 7. Huh. I'm giving Rai Bareli to Rahul Gandhi. Oh, he's winning from here. Okay. Unless otherwise the turnout is going to be SP and Congress bad. Coming together. Pardon? SP and the Congress coming together is going to work on the ground across Uttar Pradesh. SP is actually lifting Congress, doing heavy lifting in Rai Bareli. Okay. We can see that actually in action. So as on today, Rahul Gandhi is certainly winning from Rai Bareli. I can say that. All right. So there we heard it. As we come to a close on this discussion, unfortunately, we're running out of time. Lot to speak about. Very, very spirited supporters here as well, apart from, of course, the party leaders as well. We're going to be speaking about what the voters believe. We're going to be speaking to the voters after this very quick break. Listen into what they say, whether they believe in the Gandhi family connect or whether they're looking for a change. We'll be right back after this quick break. मंदिर भी होना चाहिए, विकास भी होना चाहिए, काम भी होने, दोनों होना चाहिए। और डबल इंजन की सरकार होगी तभी विकास होगा, तभी काम होगा। केंद्र में सरकार दूसरी रहती है, जब यहाँ पे दूसरी रहेगी तो स्वाभाविक सी बात है कि आपके यहाँ का विकास नहीं होगा। जो काम किया है वो कांग्रेस ने किया है, बाकी तो भाजपा सरकार ने कुछ नहीं किया है। हमारी पब्लिक को अच्छा रूट दें, अच्छा काम दें, है ना, जो बच्चे बेरोजगार घूम रहे हैं उनको, बस हम ये चाहते हैं।
रायबरेली में हम आए हैं, यहाँ पे गांधी परिवार का गढ़ माना जाता है। इस बार आपको क्या लगता है, इलेक्शन कैसा जा रहा है? बहुत अच्छा चल रहा है, राहुल गांधी जीतेंगे। राहुल गांधी जीतेंगे, राहुल गांधी जीतेंगे। ऐसा मतलब क्या कारण क्या है, उन्होंने काम किया है यहाँ पे विकास क्या, उनकी माता जी ने काम किया, दादी जी ने काम किया, रायबरेली गढ़ है, रायबरेली के विकास जो भी कुछ किया सब कांग्रेस के किया हुआ है। हमारे यहाँ है गांधी परिवार का जो भी है, हम लोग गांधी परिवार से जुड़े हुए हैं काफी दिनों से, और गांधी परिवार का जो भी हमारे यहाँ विकास हुआ गांधी परिवार से हुआ। अच्छा जी, तो यहाँ बीजेपी यूपी में उनकी सरकार है, उन्होंने कैसा काम किया है? अरे साहब, उन्होंने सिर्फ जो काम किया है सिर्फ बेमनुष्यता पैदा किया, और क्या काम किया। योगी जी अभी मोदी जी तो बोल रहे हैं डबल इंजन सरकार, कुछ काम नहीं साहब, सिर्फ दिखावा जाता है। अच्छा। लोगों के बोल जो है जो उनके लोग बहुत खड़े दिखावा काम सब। अच्छा, बीजेपी ने कहा है कि यहाँ राहुल गांधी अमेठी में हारने वाले थे इसीलिए भाग के यहाँ पे आ गए हैं रायबरेली, यहाँ के लोगों का क्या कहना है? नहीं, यहाँ के लोगों कुछ नहीं साहब, ये उनकी नीति है बहुत पुराना, ये तो जो कुछ अपने जबान से कह सकते हैं वो तो उनका मुँह जो बोल जाए भाई, उनके जो भाई नेता है बड़े बड़े लोग जो बोल सकते हैं, लेकिन राहुल गांधी जीतेंगे, जीते हैं और जीतेंगे फिर दोबारा जीतेंगे। तो गांधी परिवार के साथ रिश्ता बना रहेगा? हाँ बेशक बना रहेगा, हम लोगों का जी जान से रिश्ता बना है, जी जान से चाहते हैं हम, ऐसा नहीं। हाँ अच्छा। उन लोगों ने शहीद किया, उनके पिताजी शहीद हुए, उनके दादी जी शहीद हुए जिस देश के लिए, तो हम लोग तो उनके लिए बिल्कुल कुर्बानी पेश करने तैयार, राहुल गांधी जीतेंगे। जीतेंगे, ऑलराइट। सो पीपल हियर बिलीव दैट राहुल गांधी इज गोइंग टू विन। ऑल्सो स्पीकिंग अबाउट द सेंटिमेंट ऑफ द गांधी परिवार, सेइंग दैट द फैमिली मेंबर्स हैव डन अ लॉट, दे ब्रॉट डेवलपमेंट, वी हैव अ कनेक्शन विद द फैमिली एंड वी विल कंटिन्यू टू शो आवर लॉयल्टी टू देम। Really, let's speak to some of the voters and find out what are the key issues for them this election. Madam, ab yahan se hain, aapke yahan pe main mudde kya hain Raebareli mein? Hamare yahan main mudda to yahi hai ki ek to sadak hamare yahan, uske baad Raebareli ka vikas nahi ho raha hai, jo ki main mudda hai. Vikas ko leke chahe wo boodha ho chahe bujurg ho, aur naujawanon ke liye main cheez hai rozgar. रोजगार है यहाँ पे। इस बार राहुल गांधी यहाँ से लड़ रहे हैं, यहाँ पे कांग्रेस का बेस्टियन माना जाता है, आपको कैसा लगता है इस बार बदलाव चाहेंगे लोग या फिर गांधी परिवार का जो रिश्ता है वो बने रहेगा यहाँ से? देखिए, बदलाव तो जरूरी है क्योंकि आप सभी जानते हैं हम सब पढ़े लिखे हुए हैं, हां केंद्र में सरकार दूसरी रहती है, जब यहाँ पे दूसरी रहेगी तो स्वाभाविक सी बात है कि आपके यहाँ का विकास नहीं होगा। विकास तभी संभव है जब केंद्र और सरकार जहाँ की होगी और स्थानीय तौर पे भी वही सरकार होगी तभी विकास होगा। तो डबल इंजन सरकार चाहती हैं? डबल इंजन नहीं, वन इंजन। ओके, तो यहाँ पे जो देश में आप कुछ बदलाव चाहती हैं कि जो प्रधानमंत्री ने जो काम किया है वो अच्छा काम किया है, यहाँ से राहुल गांधी बोलते आ रहे हैं कि कास्ट सेंसस होना चाहिए, कांग्रेस ने मैनिफेस्टो में बहुत कुछ बोला है, आपको क्या लगता है देश के लिए क्या अच्छा होगा? देश के लिए बस वही विकास अच्छा है, जो मेन है विकास है, बस विकास हो, हर जाति हर धर्म का विकास हो, यही हम लोगों का मेन उद्देश्य है। ओके, ऑलराइट। आपको क्या लगता है यहाँ कौन सी पार्टी स्ट्रांग है, यहाँ पे कांग्रेस का गढ़ माना जाता है, इस बार कुछ बदलाव चाहते हैं या फिर क्या होगा यहाँ पर? बदलाव चाहिए। तो मतलब गांधी परिवार से इस बार राहुल गांधी यहाँ से लड़ रहे हैं, आपको क्या लगता है उनका टक्कर वाला फाइट होगा या फिर वो जीत जाएंगे आसानी से? टक्कर वाला तो है ही है, लेकिन बदलाव हो तो ज्यादा सही है। आप चाहते हैं कि बदलाव हो ज्यादा सही है। ऐसा क्यों, यहाँ पे विकास नहीं हुआ है वैसा या फिर देश में अच्छा हो रहा है आप देख रहे हैं वो कंटिन्यू करना चाहते हैं? देश में अच्छा हो रहा है, डबल इंजन की सरकार हो तो भी विकास होगा। अच्छा, तो यहाँ पे मेन मुद्दे क्या है, अयोध्या यहाँ से पास में है तो राम मंदिर, राम लहर, इसके बारे में सोचते हैं कि यहाँ पे सड़कें अच्छी हो, पानी अच्छे से आए, वैसे क्या मुद्दे होंगे आपके लिए? दोनों अच्छा है, राम मंदिर भी होना चाहिए, सड़कें और वो विकास भी होना चाहिए। आपको लगता है बीजेपी अच्छा काम कर रही है? बीजेपी अच्छा काम कर रही है, सबके लिए काम कर रहे हैं। अच्छा, तो और सबका विकास हो, सबका साथ हो, सबका साथ हो, सबका। राहुल गांधी जब यहाँ कैंपेन कर रहे थे उन्होंने बोला कि राम लहर कुछ है नहीं यहाँ पे, लोगों को काम मिलना चाहिए, एम्प्लॉयमेंट होना चाहिए, आपको लगता है कि वो जो बातें कर दी उसका सपोर्ट मिलेगा उनको? नहीं, मुश्किल है, लेकिन जो राम मंदिर भी होना चाहिए, विकास भी होना चाहिए। अच्छा, काम भी होना, दोनों होना चाहिए। अच्छा, विकास हो, राम मंदिर ना हो तो कोई फायदा नहीं। अच्छा, राम मंदिर भी होना चाहिए, विकास भी होना। खुश है राम मंदिर बन गया? राम मंदिर बनने से बहुत खुश है, 500 साल पुराना हमारा जो है
निर्णय आया है बढ़िया आया है, उसके साथ विकास भी हो बढ़िया और बदलाव भी जरूरी है। और डबल इंजन की सरकार होगी तभी विकास होगा, तभी काम होगा। यहाँ पिछले 5 टाइम से सोनिया गांधी जी थी यहाँ के एमपी हैं, इस बार राहुल गांधी आ गए हैं, उसके पहले भी इंदिरा गांधी भी रह चुकी हैं यहाँ से, तो आपको लगता है कि गांधी परिवार का जैसे माना जाता है यहाँ पर इस कॉन्स्टिट्यूएंसी का रिश्ता है, उस हिसाब से विकास हुआ है यहाँ पे या और होना चाहिए था? और होना चाहिए था, क्योंकि जनता को कोई सरकार किसी को घर में खाने के लिए नहीं देती है, लेकिन सुविधाएं होनी चाहिए, सड़कें होनी चाहिए। बस स्टॉप आप देख लीजिए रायबरेली का, कोई विकास नहीं, लालगंज का बस स्टॉप बंद पड़ा हुआ है, तो कहने में जिसकी सरकार और यहाँ का बस स्टॉप रेलवे स्टेशन सब ध्वस्त पड़े हो क्या मतलब है? डबल इंजन का सरकार होगा तभी विकास होगा। अच्छा, तो विकास चाहिए लोगों के लिए, वही सबसे बड़ा मुद्दा है। शिक्षा होनी चाहिए, एम्प्लॉयमेंट, दीज आर सम ऑफ द बिगेस्ट इश्यूज फॉर द पीपल हियर। आपको क्या लगता है यहाँ पे मेन मुद्दे क्या है, किस पार्टी ने अच्छा काम किया यहाँ? नहीं, पार्टी देखो जो काम किया है वो कांग्रेस ने किया है यहाँ पर, बाकी तो भाजपा सरकार ने कुछ नहीं किया यहाँ पर। अच्छा। बिल्कुल नहीं किया है, केवल बातों में लच्छेदार भाषण और कुछ नहीं है। अच्छा, तो उन्होंने अभी कहा कि ये गांधी परिवार से इतने लोग यहाँ रह चुके हैं, कितने सालों से रह चुके हैं, उस हिसाब से यहाँ पे विकास नहीं हुआ है, आपको क्या लगता है? नहीं, जो भी विकास हुआ है वो गांधी परिवार से हुआ है। अच्छा। हाँ, बाकी भाजपा सरकार से कुछ नहीं हुआ है। तो इस बार राहुल गांधी यहाँ से लड़ रहे हैं, जीत जाएंगे आसानी से, बंपर वोटों से जीतेंगे, बंपर वोटों से। अच्छा, तो वो बीजेपी कह रही है कि वो अमेठी से हार जाते इसीलिए यहाँ पे भाग के आ गए, उसको क्या कहेंगे? ऐसा कुछ नहीं है, हार जीत होती रहती है, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ। तो आपको क्या लगता है यहाँ पे कांग्रेस ने अच्छा काम किया है? इन्होंने कहा कि राहुल गांधी भाग के नहीं आए हैं यहाँ पे, सोनिया गांधी जी यहाँ पहले थी, अब राहुल गांधी आ रहे हैं, तो फिर लोग यहाँ उनका बम्पर वोटों से स्वागत करेंगे। जी हाँ, बम्पर वोटों से स्वागत करेंगे। ऐसा क्यों, अच्छा काम किया है या उनके परिवार का नाम देख के? नहीं, परिवार का नाम देख के, परिवार का काम देख के। अच्छा, तो परिवार ने अच्छा काम किया है? जी हाँ। क्या विकास किया है? हाँ, विकास किया है, रावली का विकास किया है। और बीजेपी? बीजेपी तो हम लोग तो किसान हैं, किसानों के मुद्दे पर तो कुछ नहीं किया उसने, जानवरों को छुट्टा छोड़ दिया है ना, तो यही है कि हम लोग तो बर्बाद हो गए। अच्छा। तो आपको लगता है कि राहुल गांधी, आपने बोला कि वो यहाँ से लड़ेंगे तो अच्छा है, बम्पर वोटों से उनको जिताएंगे, वो वायनाड से भी लड़ रहे हैं, आपको लगता है कि दोनों सीट से जीतेंगे तो कहाँ पे रहना चाहिए उनको? रावली में रहना चाहिए, क्योंकि हाँ हाँ बिल्कुल, क्योंकि उनको पीढ़ी जो है यहीं से लड़ती थी और रहते थे भी यहीं के, और प्रधानमंत्री तो रावली बनाया है, प्रधानमंत्री का ये लिए हम लोग आशा करते हैं कि प्रधानमंत्री बनेंगे। अच्छा, तो आप चाहते हैं कि वो अगर जीत जाए तो वायनाड छोड़ के यहाँ पे आ जाए? बिल्कुल सही है, हाँ, रावली में आ जाए। परेशान हो रहे हैं, क्या बोलना चाह रही हैं आप कि कौन प्रधानमंत्री कौन रहना चाहिए यहाँ के जो सांसद हैं, खुश हैं आप उनसे? हाँ, अब की बार राहुल भैया आवे चाहिए, हाँ। उनकी जिंदाबाद है अब की बार राहुल भैया की। हाँ, कोई ये मोदी वोदी नहीं आना चाहिए, देश को खा लिया इसने, हम लोगों को देख रहे सब्जी बेच रहे। क्या हुआ, क्या दिक्कत है यहाँ? बहुत दिक्कत है हम लोगों को, जब से आ गया जब से देश को उसने खा लिया पूरा बेच करके। कम से कम अब की बार आएंगे कुछ तो विकास होगा हमारे यहाँ। हाँ, मैम यही कहना चाहती कि हमारे राहुल भैया जीतेंगे अब की बार। बस क्या सरकार की तरफ से क्या मदद चाहिए था आपको, क्या नहीं मिला है? वो सब कुछ देंगे, वो बहुत पुरानी पीढ़ी से आ रहे हैं उनके यहाँ, वहाँ उनके यहाँ की परंपरा बहुत पुरानी हो चुकी है, वो जितना दे दिया है कोई सरकार नहीं देगा। अच्छा, हाँ, पूरा समर्थन हमारी तरफ से है कांग्रेस की। हाँ, यहाँ बीजेपी ये कह रही है कि उन्होंने प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत लोगों को घर दिया है, फ्री गैस दिया है, राशन दिया है लोगों को, आपको मिला है उनकी तरफ से मदद? हमें तो कुछ नहीं मिला है, हम तो बिंगलांग है यहाँ से, हमें कुछ नहीं मिला। मैम कहते हैं हम गरीबों के लिए करेंगे, जो सबसे नीचे स्तर पे हैं, हम भी लोग तो गरीब हैं, हम लोगों को क्या दिया? कुछ तो नहीं दिया, कोई मदद नहीं मिली है। कांग्रेस की तरफ से मिला है? हाँ, उनकी तरफ से मिलेगा और मिला भी और मिलेगा। यहाँ पिछले 5 वर्ष से सोनिया गांधी यहाँ की सांसद हैं, इस बार राहुल गांधी यहाँ से लड़ रहे हैं, तो आप कह रहे हैं कि उनकी तरफ से मदद मिल चुका है? हाँ, मिला मुझे मदद, हाँ आगे भी मिलेगा, हम बहुत खुश हैं, अब की बार राहुल भैया आएंगे, राहुल भैया जिंदाबाद। तो सम ऑल्सो सेइंग लाइक वी मेंशन, दिस इज अ कनेक्ट दैट पीपल हैव विद द गांधी फैमिली स्पीकिंग अबाउट इट, आप क्या कहेंगे? इन्होंने कहा कि हमें बदलाव चाहिए देश में, यहाँ पे गांधी परिवार ने अच्छा काम किया है, विकास किया है लोगों के लिए, और हम चाहते हैं कि राहुल गांधी यहाँ से आए, आपको क्या लगता है? बिल्कुल सही बात है, हमारा नेता कैसा हो राहुल गांधी जैसा हो। ऐसा क्यों? अच्छा काम किया उन्होंने? अच्छा काम किया, जो कुछ किया वही दिखा रहा है और बाकी कुछ नहीं हुआ। यहाँ गांधी परिवार पिछले कई दशक से हैं यहाँ पे, आपको लगता है कि वैसा विकास इस कॉन्स्टिट्यूएंसी में हुआ है? खुश है? बिल्कुल हुआ है, खुश है।
खुश है। भाजपा ने कहा है कि यहाँ पे जो विकास होना चाहिए था वो हुआ नहीं है। नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ यहाँ। आपको लगता है कि बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं हुआ। बीजेपी बोलती है कि राहुल गांधी अमेठी से हार के भाग गए हैं या फिर यहाँ पे जीतेंगे तब भी वो वायनाड में ही रहेंगे, उनको क्या करेंगे? ऐसा नहीं, वो अपना घर नहीं छोड़ेंगे, उनका घर है ये। अच्छा, तो हम ये लोग उनके परिवार से हैं। कांग्रेस आएगी, कांग्रेस ही आएगी यहाँ पे, तो उनको बीजेपी की तरफ से कुछ टक्कर आएगा यहाँ पे? हाँ, टक्कर तो होगी थोड़ी बहुत, लेकिन जीतेंगे वो। हाँ, लोग यहाँ पे गांधी परिवार यहाँ से रह चुकी है कई मोर देन 10-20 ईयर्स से, तो आपको लगता है कि वो रिश्ता बना रहेगा? जी जी, बना रहेगा पूरा आखिरी तक। जी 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 जी। अच्छा, ओके, ऑलराइट, सो यू हर्ड अ फ्यू ऑफ देम एज वेल स्पीकिंग अबाउट इट। आप लोगों को क्या लगता है यहाँ पे कौन सी पार्टी स्ट्रांग है? जब आप वोट करते हैं क्या सोच के वोट करते हैं? क्या सोच के? हम तो भैया कांग्रेस के हैं। कांग्रेस अच्छा काम करते जी? हाँ, अच्छा काम करते हैं कांग्रेस। अच्छा, तो यहाँ पे इस बार पहली बार राहुल गांधी यहाँ से लड़ रहे हैं, सोनिया गांधी यहाँ की सांसद हैं, इस बार राहुल गांधी लड़ रहे हैं, तो आपको लगता है कि वो बड़े बहुमत से जीत जाएंगे? जी जी जी, जाएंगे, बिल्कुल जीत जाएंगे, जीत जाएंगे, जिताएंगे। ऐसा क्यों, आप क्यों चाहते कि वो आ जाए? कि उन्होंने अच्छा काम किया, उनके परिवार ने किया है? बीजेपी ने क्या काम किया? कुछ भी नहीं किया काम, कुछ भी नहीं किया, कुछ भी भारत मिल रहा है। अब की उसकी सरकार बन जाएगी तो आदमी, गरीब आदमी रोड पे आ जाएगा, रोड पे आ जाएगा। तो चेंज चाहते हैं यहाँ पे राहुल गांधी? जी जी, बेशक यहाँ। लेकिन बीजेपी कहती है कि राहुल गांधी हार गए अमेठी से, इसीलिए भाग के यहाँ आ गए, उनको क्या उत्तर देंगे? नहीं, वो हारे नहीं है, जीत जाएंगे, बिल्कुल जीत जाएंगे, यहाँ जीत जाएंगे, यहाँ से पूरा उनको वो है सपोर्ट कि यहाँ से हम जीत जाएंगे। जी, निकलेगा हर जगह से। अच्छा, ओके, मेरी सेइंग दैट राहुल गांधी विल विन फ्रॉम यू, लाइक वी मेंशन, सम ऑफ देम कंटिन्यू टू से दैट द फैमिली मेंबर्स हैव डन अ लॉट हियर, दैट दिस इज अ कॉन्स्टिट्यूएंसी दैट सिनोनिमस विद द गांधी फैमिली। आपको क्या लगता है यहाँ पे कौन सी पार्टी ने अच्छा काम किया है? राहुल गांधी ने, राहुल गांधी ने अच्छा काम किया। वो इस बार यहाँ से लड़ रहे हैं, इसके पहले सोनिया गांधी जी थी, तो बीजेपी ने कहा है कि जितना विकास यहाँ होना चाहिए था हुआ नहीं है, आपको क्या लगता है? बढ़िया, जीतेंगे और बीजेपी का पूरा वो होगा, कांग्रेस जी का। हाँ। राहुल गांधी भी बढ़िया है, प्रियंका गांधी भी सही है, तो यहाँ के लोग राहुल गांधी का स्वागत करेंगे इस कॉन्फ्रेंस में। रायबरेली इज अ कॉन्स्टिट्यूएंसी दैट मे हैव सीन द डिक्लाइनिंग वोट शेयर फॉर द कांग्रेस पार्टी फ्रॉम द कॉन्स्टिट्यूएंसी, बट इट इज स्टिल अ स्ट्रॉन्ग होल्ड ऑफ द पार्टी। इट हैज नेवर हैड मोर लेस देन 50% फ्रॉम हियर। द फैमिली मेंबर्स फ्रॉम इंदिरा गांधी टू फिरोज गांधी टू सोनिया गांधी एंड नाउ राहुल गांधी हैव कंटेस्टेड फ्रॉम हियर। सोनिया गांधी हरसेल्फ बीइंग फ्रॉम द कॉन्स्टिट्यूएंसी 5 times, दिस टाइम अराउंड राहुल गांधी कंटेस्टिंग फ्रॉम हियर, मेनी हियर एट लीस्ट अराउंड दिस एरिया इन द मार्केट प्लेस सेइंग दैट वी आर गोइंग टू वेलकम राहुल गांधी, द फैमिली हैज डन अ लॉट इन द कॉन्स्टिट्यूएंसी एंड वी वॉन्ट दैट रिलेशनशिप विद द गांधी परिवार टू कंटिन्यू फ्रॉम हियर। Their vote, what's the first thing that comes to their mind? Is it going to be an elected representative who is going to be available to us or not? In VIP constituencies like Raebareli, of course, the biggest issue is going to be whether the elected representative will be approachable. Is it one among us or not? Very interestingly, during the campaign, remember Rahul Gandhi is a candidate of the Congress party from here. And very interestingly, he made a pit stop here during his campaign. This is a small barber shop here in Raebareli's Lalganj. And in fact, he also got his beard trimmed in this very salon. So let's find out what is the impact that this offbeat campaign is going to have. Mithun ji, हमारे साथ जुड़ रहे हैं। इन्होंने बनाई थी राहुल गांधी की दाढ़ी। जब वो आए थे, क्या वो प्लान था? आपको पता था पहले से आ रहे हैं? क्या हुआ कल? कोई प्लान नहीं था। हाँ। और अचानक आए और हम तो एकदम डर गए। हमने बोला इतने बड़े नेता हमारे छोटी सी दुकान में कैसे आ जाए। हम तो बहुत अचंभ हो गए और आए, हमसे बोले कि अपना नाम वगैरह पूछे, तो हमने नाम बताया मिथुन कुमार और बोले तो मतलब यहाँ से कैंपेन से जा रहे थे, आपका दुकान देख के यहाँ रुक के फिर उतर के आ गए। हमें कुछ पता ही नहीं चला। अच्छा। क्योंकि हमारी दुकान में क्लाइंट बहुत बैठे थे। हाँ। हम बाल काट रहे थे तो अचानक आ गए, तो फिर आए तो यही सीट में बैठे तो, और फिर बाल दाढ़ी बड़ी थी तो हमने बोला कि ये कैसे काटे, और बोले कि आपको काटना है हमारे फेस पे अच्छी लगे, कैसा काटोगे? हमने बोला एक नंबर लगा के काट देते, तो बोले ठीक है काट दो। एक नंबर से लगाए और दाढ़ी भी साइड थोड़ा थोड़ा, बाल भी काटे।
तो ऐसा कुछ बोला, ऐसे नहीं करो, वैसा करो, ऐसा नहीं, क्या नहीं, बोला नहीं, नहीं नहीं, बहुत बहुत नेचुरली, बहुत अच्छे, एकदम अच्छे। अच्छा, आपको जैसा लगे, हाँ, अच्छा, हमें बात आए तो मुझे डर लगा, लेकिन जब काटने लगे ना तो हमें कोई यही नहीं हुआ कि एकदम जैसे आम पब्लिक, जैसे ये हमारे क्लाइंट बैठे ऐसे ही सब लोग एकदम नॉर्मल। तो जब वो यहाँ से लड़ रहे हैं कांग्रेस पार्टी की तरफ से, यहाँ से सोनिया गांधी अभी एमपी हैं, अब वो लड़ने वाले हैं, तो आप कह रहे हैं कि जब वो यहाँ पे थे आपको लगा कि जैसे हमारे यहीं से कोई है? जी जी, ऐसा लग रहा है हमारे गांव के हैं, हमारे जिले के हैं, ऐसा महसूस हुआ था। अच्छा, और ऐसा नेता के तौर पे तो नहीं। अच्छा, हाँ, ऐसा लग रहा है हमारे, अच्छा बर्ताव था। जी जी जी, एकदम जैसे हम लोग हमारे गांव के सब लोग बात करते, जैसे आप लोग सब लोग से बात की। तो जो उन्होंने दाढ़ी बनवाई उसका बिल दिया कि नहीं उनको? जी जी जी, हमारा दाढ़ी का, और दाढ़ी का होता है 20 रुपए, बाल का होता है 30 रुपए, वो हमें 500 रुपए दिए। अच्छा, और कुछ हेयर कट कुछ करवाया? हम दाढ़ी बनाए और हल्का हल्का बाल भी काटे थे, बस थोड़ा थोड़ा जरा जरा। अच्छा, तो यहाँ पे हमें बताइए कि आप यहाँ रायबरेली के रहने वाले हैं, यहाँ पे आपका तो सबसे हाई प्रोफाइल कस्टमर राहुल गांधी जी हो गए, यहाँ पे इलेक्शन का माहौल कैसा चल रहा है? तो फिलहाल तो हमारा गाँव सरेनी है, सरेनी के बाद बड़दरा गांव पड़ता है, हमारा गांव वही है और यहाँ हम भाड़े पे रहते हैं। अच्छा, और तो कांग्रेस का आपको लग रहा है कि कांग्रेस अच्छा करती है? आपको राहुल गांधी कैसे लगते हैं, यहाँ पे आपके सलोन में आ गए उसके पहले से कैसे लगते थे? नहीं, ऐसा नहीं, वो नेता ठीक है और हम लोग बचपन से ही उनको लाइक करते हैं, ऐसा कुछ नहीं। और राहुल गांधी बढ़िया है, आने से पहले भी? हाँ, पहले रायबरेली जिला कांग्रेस का ही है। अच्छा, आप यहाँ पे रहने वाले, आपने देखा राहुल गांधी को यहाँ पे, वो यहाँ से पहली बार लड़ रहे हैं, इसके पहले यहाँ सोनिया गांधी थी, तो गांधी परिवार ने यहाँ अच्छा काम किया है? अच्छा काम किया यहाँ पे विकास, और हम भी इसी शॉप में काम करते हैं। गांधी सर हमसे भी बोले कि आप भी क्या करते हो, तो हमने भी बताया कि हम भी यहीं पे काम करते हैं। अच्छा, तो कह रहे थे ये हेयर स्टाइल किसने काटी, तो मैंने कहा मेरे जीजू ने काटी, तो कह रहे हैं अच्छे स्मार्ट लग रहे हो, हमने कहा ठीक है, कह रहे तुमको तो आर्मी बॉय बना दिया, तो हमने कहा हाँ आर्मी बॉय बना दिया, कह रहे हैं चलो ठीक है, फिर हमारे साथ फोटो भी खिंचाई और उसके बाद धन्यवाद, और उनका जो गारंटी कार्ड होता है वो गारंटी कार्ड भी दिया। अच्छा, और देकर चले गए। अच्छा, तो राहुल गांधी जब यहाँ आए, आपने बताया बहुत अच्छे से आपसे बात की, तो आप पहली बार मिल रहे होंगे, आपको उसके पहले से भी पसंद है कि कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी, या फिर अब आ गए, मुलाकात हो गई एक बार तब पसंद आ? नहीं नहीं, हमें पहले ही से पसंद है। पसंद है, अच्छा काम कर, अच्छा काम कर। तो उनके साथ यहाँ टक्कर में जो बीजेपी से होगी, आपको लगता है कि वो टक्कर की फाइट होगी इस कॉन्स्टिट्यूएंसी में, उनको यहाँ दिक्कत होगा कि गांधी परिवार का गढ़ है ये, तो फिर वो जीतेंगे यहाँ से? शायद बीजेपी तो नहीं निकल पाएगी, नहीं निकल नहीं यहाँ पे तो, लेकिन योगी जी का सरकार है, बीजेपी है सरकार में, उसे कुछ दिक्कत नहीं होगा? नहीं, कांग्रेस, कांग्रेस। दिस इज द प्लेस वेयर राहुल गांधी केम, इनफैक्ट दे से दैट ही आल्सो आफ्टर विजिटिंग हियर ही आल्सो गेव अ मैसेज एंड सेड वोट फॉर द पर्सन यू बिलीव इज द बेस्ट रिप्रेजेंटेटिव फॉर योर वरीज, द थिंग्स दैट यू वांट टू टेक टू द सेंटर, वोट फॉर द बेस्ट कैंडिडेट। To be a thriller of a contest in Raibareli, the Gandhi family bastion, or is it going to be an easy victory for Rahul Gandhi from the constituency? The BJP believes that it has put up a big challenge for Rahul Gandhi, and after Amethi, the same performance will be repeated this time around in Raibareli as well. The Congress, though, confident that it will be able to hold its bastion together. You heard the voters. What is it that is important for them? Who is it that they trust, and who is it that they want in this constituency? The real answers, of course, would be out on June 4th as the voters decide who will be their elected representative. On that note, it's time for us to bid adieu. Thank you so much for joining us this evening. Tomorrow, we'll see you again at 5 p.m. We'll be joining you live from Ayodhya, speaking to the candidates and the voters, and speaking about the Ram Lehar and the impact that it's going to have in the elections. We'll see you tomorrow.